फिल्मों के साउंड इफेक्ट्स कैसे बनाए जाते हैं जानकर आपके होश उड़ने वाले हैं। और लास्ट वाली चीज तो सच में चौंका देने वाली है। नंबर 4, फिल्मों में जो बारिश का सीन होता है उसे देखकर आप यही सोचते होंगे कि ये रियल बारिश की आवाज होगी, लेकिन असल में वो जलते हुए पिग के मांस की आवाज रहती है। नंबर 3, फिल्मों में जब फाइट सीन्स होती हैं तो उसमें आपको हड्डियां टूटती हुई जरूर सुनाई देंगी, पर असल में वो बस सैलरी यानी अजवाइन को तोड़ने की आवाज रहती है। नंबर 2, ज़ॉम्बी मूवीज में जब ज़ॉम्बीज किसी को काटते हैं तो उस समय जो आवाज आती है उस आवाज को बनाने के लिए बस एक टोमेटो को कुछ इस प्रकार से खाना पड़ता है। नंबर 1, ये जानकर मैं सच में हैरान हो गया था कि स्टार वॉर्स में जो लेजर ब्लास्टर्स की आवाज हमें सुनाई देती है उन्हें असल में ऐसे रिकॉर्ड किया जाता है। भाई मतलब गजब।